ये है आहूजा का SS से 150 वाट एम्पलीफायर, जो कि काफ़ी पुराना है। इसका आप बोर्ड का हालत देख सकते हैं, किस तरह से एकदम सड़ा हुआ है। काफ़ी टाइम से रखा हुआ था, जो कि कस्टमर से हमें लेके आया है। बोले हैं इसको अच्छे से बनवाना है, तो इसको हम अच्छे से रिपेयरिंग करेंगे। पहले तो इसमें वॉश करना है, वॉश करने के बाद पूरा वायरिंग फ्रेश करना है, उसके बाद ये बनेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।